पड़ोसी, यार तेरे घर से रोज हंसी की आवाज आती है, इस खुशहाल जिंदगी का राज क्या है? तो आदमी बोला, मेरी बीवी मुझे जूतों से मारती है, वो जूता मेरी तरफ फेंकती है, अगर लग जाए तो वो हंसती है ना, लगे तो मैं हंसता हूँ, भगवान की कृपा है, हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही है। महिला बोली, सही रेट लगाओ भैया, हम हमेशा इसी दुकान से सामान ले जाते हैं। दुकानदार बोला, भगवान से डरो बहन जी, हमारी दुकान की तो कल ही ओपनिंग हुई है। शुक्र है जानवरों में खाना पकाने के रिवाज नहीं है, वरना हाथियों की बहू तो खाना बनाते बनाते मर जाती। इस दुनिया में लड़कों का जीना इतना आसान नहीं है। शादी में अगर लड़के थोड़ा खुल के नाच क्या लेते हैं, मोहल्ले की औरतें कहने लग जाती हैं कि अरे बहन ये भी पीने लग गया क्या।